Assalamu alaikum. Good morning. How are you all? I hope you all are fine and taking great care of your health at your homes. So it's my lecture for the KG class students. It's my lecture for the maths and the second term, second lecture of the maths. So you all have to open maths year 3 workbook A. Unit number 8, page number 34. Unit number 8, page number 34. So the topic is number 1 to 50. Number 1 to 50, these are the numbers of 50. So aap sabko bata hai ki counting ke bare mein, ones and tens ke bare mein. 1 to 9 are called ones. और जब इससे 10 से अपवर्ड जाते हैं तो वो टेंस में आ जाते हैं. ओके, सो सबसे पहले आज हम काउंटिंग देखेंगे 1 टू 50. यू ऑल आर कैपेबल टू राइट द नंबर्स काउंटिंग 1 टू 50. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 नंबर 9 तक ये वंस में काउंट होगा और जैसे ही ये डबल होगा 10 में आएगा तो ये टेंस में काउंट होगा. नंबर 1 to 9 आर कॉल्ड वंस एंड देन 10 ऑनवर्ड 10 टू 99 आर कॉल्ड टेंस. सो स्टूडेंट्स यू हैव टू लर्न द नंबर्स नंबर 1 टू 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 एंड देन 10 आफ्टर 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 एंड 20. After 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Then 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, and last 50. You have to learn the counting 1 to 50. Then use the You have to read the number. Which number is this? Number 10, 20, 30, 40, and 50. It's a sequence of tens. Ye sequence hai. First 10, 20, 30, 40, 50. 10, 20, 30, 40, 50. So student, here you have a number 20. 20 in figures, 20 in words. Okay, number 20, 2 and 0, 2 tens are called the 20. 20, T-W-E and T-Y, 20. So, we will write in the words, the spelling of 20, T-W-E and T-Y. After 20, 30, 40 and then 50. So, it's a order. Order, sabse pehle 10 hoga, 10 ke baad 20, then 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 and so on. So students, 27, 20 and 7 makes 27, 20 and 7 makes 27, 30 and 7 makes 37, 10 and 7 makes 17. So इस तरह हम add करते जाते हैं कि 30 में अगर 5 add करेंगे, so it will makes 35. अगर 30 में 5 add करेंगे, 35 होगा. So students. Here on the board, you can see the picture, many pictures of buttons, tops, ice cream, stars, shorts, and balls for you. So today I have pasted all the things to tell you about the concept of tens. Concept of tens. Let's count this button. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 and 5 makes 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 and 5 makes 10. 10 and then 1, 2. 10 and 2 makes 10 plus 2. 10 and 2 makes 12. 10 and 2 makes 12. 10, 20, 30, 40 and 50. These are also called the TY numbers. 20, 30,
40, 50, 60, 70, 80, 90. So 10 and 2 makes 12. So let's count these objects, flowers, buttons and shorts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 and 10 makes 20. So this is also the even number, then 10, 20, and next we will count the 30 objects. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, first 10, then second 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Second 10, it makes 20. It makes 20, 10 and 10, 20. And then 1, 2, 3, 4, 5, 5 ice creams. 6, 7, 8, 9, 10. Okay, 3 groups of 10 makes 30. First group of 10, second group of 10, and then third group of 10 makes 30. First 10 balls, second 10 balls, and third 10 balls. Third 10s, 5 ice creams, 2 tops, and 3 balls makes 10, and they are 30. 10, 20, and 30. So, dear students, 10, 20, 30. 10, 20, 30. ये सारे ऑब्जेक्ट्स इसलिए पेस्ट किए ताकि आप काउंट कर काउंट करें और काउंट करके आप पीयूआर नंबर्स इनकी रिकग्निशन करें. फर्स्ट 10, सो वी हैव पेस्टेड द फर्स्ट 10, देन सेकंड 10, 20 एंड देन 30 ओवर हियर. 10, 20 एंड 30. सो इन द सीक्वेंस we will say first even number is 20, then 30, 40, 50, 60, 70, 80. So dear students, in this page we have learned about the ones and tens. Next, write the numbers in ascending order and descending order. So it's a very interesting topic of ascending and descending. आज हम ascending और descending इस तरह से learn करेंगे कि आपकी नेक्स्ट भी आप उसको जो है वो रेस्ट ऑफ योर लाइफ आप उसको भूलेंगे नहीं, आप उसको याद रखेंगे. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस अबाउट द असेंडिंग ऑर्डर. असेंडिंग ऑर्डर हमेशा छोटे से बड़े की तरफ स्मॉलेस्ट स्मॉलर टू बिगेस्ट होता है. असेंडिंग ऑर्डर लाइक आप जब आप स्टेयर्स पे जाते हैं, आप ऊपर जाने के लिए पहले एक स्टेप पे जाते हैं, फिर नेक्स्ट स्टेप पे जाते हैं, फिर थर्ड पे जाते हैं. लाइक दिस फर्स्ट स्टेप सेकेंड थर्ड फोर्थ, हर स्टेप दूसरे से बड़ा होगा. आपका फर्स्ट स्टेप आपके सेकेंड स्टेप, आपका सेकेंड स्टेप आपके फर्स्ट स्टेप से बड़ा होगा. आपका थर्ड स्टेप आपके सेकेंड स्टेप से बड़ा, हर स्टेप आपके लिए बड़ा होगा. ये है असेंडिंग ऑर्डर. इसकी एक बड़ी अच्छी एग्जाम्पल ये है कि जब आप छोटे होते हैं, जब आप फर्स्ट होते हैं, आपकी एज से इसका एस्टिमेशन लगाया जा सकता है. जब आप 1 ईयर के होते हैं, देन आप 2 ईयर में होते हैं, फिर 3 ईयर में आप ग्रेजुअली आप ग्रोन अप एज में जाते हैं. तो उसमें क्या होता है कि आपके ईयर्स इंक्लूड होते हैं आपकी लाइफ में. तो हर साल आप आपकी लाइफ में एक एक साल जो है वो ऐड हो जाता है. लाइक 1, then 2, then 3 years, 4 years, 5 years, 6 years, 7 years, 8 years, and so on. लाइक दिस जब आप क्लास आपकी क्लासेस में इसी ऑर्डर के अकॉर्डिंग आप प्रमोट भी होते हैं अपनी क्लासेस में. लाइक अगर आप क्लास 1 में हैं तो एग्जाम्स के बाद आप 2 में जाएंगे, फिर नेक्स्ट ईयर आप 3 में होंगे, फिर 4 में होंगे, 5 में होंगे. ये है आपका असेंडिंग ऑर्डर, कि नीचे से ऊपर स्मॉलेस्ट टू बिगर की तरफ जाना, ये आपका असेंडिंग ऑर्डर. जैसे हम आप घर में एक प्लांट जो है वो लगाते हैं, एक ट्री प्लांट करते हैं, तो पहले वो क्या होता है, वो छोटा होता है, फिर उससे बड़ा होता है, फिर बड़ा. तो छोटे से बड़ा ये है हमारा असेंडिंग ऑर्डर. दिस इज द कॉल्ड असेंडिंग ऑर्डर. स्मॉलर टू बिगर इज कॉल्ड द असेंडिंग ऑर्डर. जब हम छोटे होते हैं तो हम 1 ईयर के होते हैं, देन 2 ईयर
सकते हैं 3 ईयर 4 ईयर। और इसकी एग्जाम्पल ये भी है कि हम प्रमोट कैसे होते हैं क्लासेस में, फर्स्ट आप प्ले ग्रुप में होंगे नर्सरी देन KG 1 देन 2, हर एक स्टेप आपको आगे लेके जाएगा, हर एक स्टेप आपको आगे लेके जाता है। इसी तरह जब आप स्टेयर्स पे जाते हैं, आप ऊपर जाना चाह रहे होते हैं, अपर फ्लोर में जाना चाह रहे होते हैं, तो आप क्या यूज करते हैं, आप स्टेयर्स यूज करते हैं। तो स्टेयर्स यूज कैसे करते हैं आप, कि फर्स्ट स्टेयर आपकी सेकंड स्टेयर से ऊपर होती है, सेकंड फिर आपकी थर्ड स्टेयर आपकी सेकंड से ऊपर होती है, तो हर आने वाला स्टेयर जो है वो आपको ऊपर की तरफ लेके जाते हैं, हर आने वाला स्टेप आपको ऊपर की तरफ ले जाते हैं। जैसे आपकी लाइफ में आपकी एज है वो प्लस हो रही है तो वो आपको आगे की तरफ लेके जा रही है। और जब आप स्कूल लाइफ में होते हैं तो फिर आप हर साल प्रमोट होते हैं, तो ये भी आप आगे की तरफ जा रहे होते हैं। सो दिस इज द असेंडिंग ऑर्डर। ये क्या होता है, ये असेंडिंग ऑर्डर है, तो छोटे से बड़े की तरफ, लाइक पहले 1 2 3 4 5, हमारी काउंटिंग भी इसी रूल के अकॉर्डिंग है, इसी ऑर्डर के अकॉर्डिंग है, कि पहले 1 होगा फिर 2 फिर 3 4 5 6 7 8 9 10। इस तरह तो नहीं होता कि पहले हम 10 को लेकर आए देन 9 को लेकर, नहीं, वो ये है असेंडिंग ऑर्डर 1 से ऑनवर्ड। अब जब हम आगे की तरफ जाते हैं वो असेंडिंग ऑर्डर है। सो स्टूडेंट्स ऑन पेज नंबर 35 एक्टिविटी एक्सरसाइज नंबर 1, एक्सरसाइज नंबर 1 में आप देख सकते हैं राइट एंड नंबर इन असेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग ऑर्डर में नंबर आपने राइट करने, आपके पास एक नंबर गिवन है नंबर 18, नंबर 18 का असेंडिंग, इससे हमने असेंडिंग ऑर्डर स्टार्ट करना है। 18 से नेक्स्ट क्या होगा 19, देन 20, 21, 22, 23, 24 एंड सो ऑन, दीज आर द असेंडिंग। नंबर 18 से आगे हम जाएंगे तो वो असेंडिंग होगा। देन क्या है नंबर 29, 29 से नेक्स्ट हम जाएंगे 29, 30, 40, 50, ये हम टीम में चले जा रहे हैं, हम टीम में जा सकते हैं 10 से के बाद 20, फिर 30, फिर 40, फिर 50, फिर 60, 70, 80, यहाँ 20 नंबर 9, 29 नंबर की रिक्वायरमेंट है। इससे नेक्स्ट क्या होगा 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, सो ऑन, देन है 40, 40 से नेक्स्ट क्या होगा 41, ये है असेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग ऑर्डर हमेशा हमें आगे की तरफ लेके जाता है, हमें फॉरवर्ड करता है, ओके। 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 एंड 50 एंड सो ऑन, हम जितना आगे जाएंगे असेंडिंग ऑर्डर में ले जाएगा, बट यहाँ जितनी स्पेस हमारे पास प्रोवाइडेड है हम उसी को फिल करेंगे। सो आई होप कि क्लियर आपको कंसेप्ट हो गया होगा किसका, असेंडिंग ऑर्डर, ओके। असेंडिंग ऑर्डर, डिसेंडिंग नेक्स्ट इज द ऑर्डर डिसेंडिंग, डिसेंडिंग इज टोटली ऑपोजिट ऑफ असेंडिंग। असेंडिंग के टोटली ऑपोजिट क्या होता है, डिसेंडिंग होता है। डिसेंडिंग क्या होता है, बड़े से छोटे की तरफ आना, बड़े से छोटे की तरफ आना, नीचे की तरफ आना। आप स्टेयर से नीचे आ रहे हो तो आप हर स्टेयर जो भी स्टेयर नीचे आ रहे हैं आप नीचे की तरफ आ रहे हैं, ठीक है। वैसे आप काउंटिंग में देख सकते हो नंबर 5, 5 के बाद 4, देन 3, देन 2 एंड 1, ये है असेंडिंग ऑर्डर, जो ऊपर से नीचे आ रहा, बिगेस्ट टू स्मॉल, ऊपर से नीचे आना, ये है हमारा डिसेंडिंग, डिसेंड नीचे की तरफ आना, ये है डिसेंडिंग ऑर्डर। ये हमें फॉरवर्ड नहीं करता, ये हमें बैक लेकर आता है, हम वापस जाते हैं, ये है डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। जैसे हम बैकवर्ड काउंटिंग पढ़ते हैं, जैसे 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ये है डिसेंडिंग ऑर्डर, ये है डिसेंडिंग। और असेंडिंग क्या होंगे, हमें फॉरवर्ड होना 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। अब हमने डिसेंडिंग ऑर्डर राइट करना है, राइट द नंबर इन डिसेंडिंग ऑर्डर। नंबर इज गिवन इज 19, 19 से बैक जाएंगे हम 18, 17, 16, 15, 14, 13, देन है 25, 25 से बैकवर्ड जाएंगे डिसेंडिंग ऑर्डर में, मीन बैक जाना, वापस जाना, पीछे जाना, डिसेंड होना, ठीक है। 25, 24, 23,
22, 21, 20 and 19, 36, 35, 34, 33, 32, 31 and then 30. These are the called descending order. So move toward the next page, turn your next page, page number 36. Join the matching pairs. So first you have to read these numbers, these statements, these words, counting in words, 24, 24. So students, where is 24? You have to match this with number 24. 24, the fish carries the number 24, 24. Next, 26, 26, where it is 26, there it is, 26, we will match it with 26, then 45, 45, where is 45, 45, then 28, 28, so where is number 28, here is 28, then 33, 33, number 33. Will match number 33, then 17. Where is 17? Find out. Here it is, 17. We will match it with number 17. 32, 49. Where is 49? Here it is, 49. So, aapko isi tarah match karne hai counting in words ko numbers ke saath. Next page number 37. Page number 37. Write the missing number on this grid, color the even number red, even and odd number. So dear students, even numbers and odd numbers. Zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight and nine. Zero, 4, 6 and 8. They are all are even numbers. Ye sab kaun se numbers hai? Ye hai even numbers. Even numbers, dekhe jo 2 ki table pe bhi divide hote hai. 0, 2, 4, 6, 8. Koi bhi aisa number, digit jiske end pe 0, 2, 4, 6 aur 8 hoga, that will be called the even number. Odd number kaun se honge? 1, 3, 5, 7, 9. Ye hai odd number. For 1, 3, 5, 7, 9 all are called odd number. 0, 2, 4, 6, 8. 1, 3, 5, 7, 9. Even numbers and odd numbers. 0, 2, 4, 6, 8 are the even number. 1, 3, 5, 7, 9 are odd number. So students, you have to fill the missing blocks. Missing blocks from fill karenge. Number 1, 2, 3, 4, 5, 6, then 8, 12, 17, 25, after 24, it's come 25, 29 ke baad 30, 36, after 35, 40 ke baad 41, 43, 44, 41, 42, 43, 44, then 48 ke baad 49 aayega. Firstly, aapko ye complete karne hai. Uske baad kya karna hai? Humne even numbers ko red color karna hai. You have to take red color. Red color lenge, even numbers bhi karenge. Even numbers kaun se hai? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. ये whole grid आपकी जो है वो क्या होगी? Even numbers की है. ठीक है? 2, 12, 22, 20, 32, 42, 4, 14, 24, 34, 44, 6, 16, 26, 36, 46, then 8, 18, 28, 38, 48, 10, 20, 30, 40, 50. ये सब क्या होंगे? ये हैं even numbers. ये कौन से numbers हैं? Even numbers हैं. So even numbers end with the digit. कौन से digit से end होते हैं? 0, 2, 4, 6 and
8 और odd number कौन से digit से end होते हैं 1, 3, 5, 7 and 9. आपको ये पेज सॉल्व करना है, पेज नंबर 37. So on page number 38, you have to fill the missing blocks, write the missing numbers like this. 19, 20, 20 के बाद क्या आएगा 21 and what comes after 22, 23, 24 and 25. Next 32, 33, 34 से पहले 33 आएगा and 33 से पहले क्या आएगा 32, 32, 33, 34, 35, 36, 37 and 38. Next 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. ये कौन सा ऑर्डर है? ये असेंडिंग ऑर्डर है. असेंडिंग ऑर्डर. देन राइट द नंबर दिस मे नंबर दिस मे 30 प्लस 4 मेक्स 34, 20 प्लस 6 मेक्स 26, 40 प्लस 2 मेक्स 42, 30 प्लस 5 मेक्स 35, 10 प्लस 9 मेक्स 19, 40 प्लस 8 मेक्स 48. On page number 39, write the missing numbers or number word on these boards. This is 22, 22. Write spelling of 20, T-W-E-N-T-Y, 20, and then 2, 20, 22. Next step, 46. On the other boards, अब ये 46 है तो हम यहाँ क्या write करेंगे 46. जहाँ numbers में write है वहाँ उनके words में write करेंगे, जहाँ words में write है वहाँ numbers में write करेंगे. 46, F O R T Y 40 S I X 6, then 34, 30 T H I R T 30 and T Y 30 F O U R 4 34, 37, 37, 30 7, then 50, F-I-F-T-Y 50, then 18, 18, 10s and 8 makes 18. So dear students, we have done with our topic. हमने अपने topic को discuss कर लिया है. हमारे topic की अब आज हम review करते हैं. We will revise the topic number 1, 2, 50. आज हमने नंबर 1 टू 50 रीड लर्न किए हैं, उनको आज हमने रीड भी किया है, पढ़ा भी है. उसके बाद हमने क्या किया है, देन असेंडिंग ऑर्डर एंड डिसेंडिंग ऑर्डर. असेंडिंग स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट 1 2 3 4 5. असेंडिंग हम ऊपर की तरफ लेके जाएगा, आगे की तरफ लेके जाएगा. डिसेंडिंग डिक्रीज कम करेगा, नीचे की तरफ लेकर आएगा 5 4 3 2 1. देन the concept of 10, 20, 30, 40, 50, 60 and so on. आज हमने 10, 10s, 10, 20 और 30 हमने counting की है in pictures को count करते हुए. Then even an odd number, even 0, 2, 4, 6, 8 are the even number. Odd number 1, 3, 5, 7 and 9 are the odd numbers. Then counting in words and numbers as well. So students, it's very important topic for you. If you have any confusion, so you will come back, we will clear it. जब आप वापस आएंगे तो confusion हुई तो we will clear this concept as well. So आपने इसकी practice करनी है, daily basis पे आप इसकी practice करेंगे, इन concepts की practice करेंगे कि आपको easily जो है आप इसको समझ सकें. और आपने अपना बहुत सा ख्याल रखना है, अपनी लर्निंग को भी टाइम देना है. थैंक यू सो मच, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़.